अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि सब दोस्त ठीक होंगे। माशाल्लाह जी, चेक करें गोल्डन नार पुल्ले, चेक करें माशाल्लाह। ये दूसरा पुल्ला चेक करें, टेल चेक करें जी माशाल्लाह, बहुत अच्छा बड़ा नार है जी। ये इसकी आइस चेक करें, ये चेक करें। उम्मीद है कि आप दोस्तों से